इसे यहाँ से तोड़ देता हूँ। भैया भैया बहुत बुरे हो, मेरे खिलौनों के क्यों तोड़ दिए भैया? तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? देखो ना मम्मी, मैं छोटी के लिए बड़ा वाला खिलौना बनाने जा रहा हूँ। नहीं मम्मी, भैया ऐसा ही करते हैं, हर बार मेरा खिलौने तोड़ देते हैं। पहले मैं इसको यहाँ पर लगा देता हूँ। इसको मैंने यहाँ पर लगा दिया, इसको काट कर यहाँ पर लगा दिया दोस्तों। इसको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। इसको भी चारों तरफ यहाँ पर लगाने के बाद इसको मैंने यहाँ, इसमें मैंने लाइट भी लगा दी है दोस्तों। इसको मैंने यहाँ पर रख दिया है। देखो देखो, आओ छोटी, तुम्हारे लिए मैंने बेड बनाकर रेडी कर दिया है। जलता भी है, बहुत अच्छा लग रहा है भैया। ओ भैया, ये बहुत अच्छा दिख रहा है। इस पे मैं जा रही हूँ भैया, बहुत अच्छा नींद आएगा भैया। थैंक यू भैया।